अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद अख्तर। तुसां पे यूट्यूब चैनल ट्रैक्टर चक दा आगाज़ तो बिस्मिल्लाह अंजाम खुदा जाने। जिथा थोड़ा पीर होवे थाई थोड़ी खैर होवे। वसदे रहो हंसदे रहो मेरे दोस्तों। थोड़े वास्ते मैं वीडियो बनाना, वीडियो क्यों नहीं दे दे मुकम्मल वीडियो डिठी करो यार। मैं थोक राड़ थक गया, आख थक गया। जेड़े लाइक नहीं करेंदे यार, वीडियो तो दे दें, लाइक क्यों नहीं करेंदे? वजह की उसे अंगूठे च मसला है, मसला के या लाइक नाल थोड़े पैसे सड़ दें या थोड़ा नुकसान होंदा है। मैं ये दसो यार, लाइक करने नाल एक सपोर्ट मिलती है, साकू अगर दिल करिंदा है कि असा वीडियो बनाओ। तुसा लाइक नहीं वे करिंदे, मेहरबानी की लाइक जरूर किया करो। चैनल को सब्सक्राइब वाला बटन सामने थोड़े खड़ो, पढ़े लिखे बंदे वे सब्सक्राइब कर छोड़ा करो। बाकी तो दिखाते पे 2009 मॉडल थोड़े सामने, कंडीशन थोड़े सामने। इजिप्ट छतरी लगी खड़ी है, छाती सरी ने, छतरी भी सरी ने ये लगी। ये थोक नाल मिल सी, सामान नाल मिल सी। 9 मॉडल है, फीएट 640 बिल्कुल इंजन गियर इसका ओके। शो दा 14 ने, तले 13.5 ने, टायर भी 13 ने। मैकेनिक कालो का फिट ट्रैक्टर है। चेक कर गए तसली नाल। चीज़ां थोड़े ऐसे कम दियां ले आना, थोड़ी अगे मर्जी। तुस वेखो या ना वेखो, थोड़ी मर्जी। थोड़ा भरा थोड़े वास्ते कोशिश करिंदा कि चीज़ चंगी लैके आवां। ये चंगी चीज़ लैके आया, तुसीं चेक करो, तसली दे नाल चेक कर सकदे। क्या थाको मेरी सराइकी ज़बान की समझ नहीं लगती? ये भी कमेंट दसो, या मैं केरी ज़बान थोड़े नाल बोलां। यार मेरी ज़बान जो सराइकी, मैं सराइकी भी बोलनी। तो साड़ा काम है डीलिंग वाला, डीलिंग भी करते हैं। थोड़े सामने यूट्यूब पर भी हैं। मेहरबानी की करो, वीडियो मुकम्मल डिटी करो। तो ये ट्रैक्टर का मुकम्मल व्यू किया करो। व्यू चीज़ चंगी चीज़ मिलती। ये हिको ट्रैक्टर इस वीडियो कि क्या वीडियो बड़ी मज़ेदार है। तो वीडियो सारे देगी उत्तर ये चेक करो। ये मिसाल छतरी लगी खड़ी तकरीबन 60-70 हज़ार की छतरी है। छत सरी ने ये लगी खड़ी, ये थोक नाल मिल वैसी। बाकी ट्रैक्टर की कंडीशन थोड़े सामने, बैग सामने, तो लुक थोड़े सामने मुकम्मल चेक कर गिनो। इंजन गियर सीधा ओके, टायर थोड़े सामने, कंडीशन थोड़े सामने। तो ट्रैक्टर की कीमत 36 दे नाल मालिक तक करिंदा पे डिमांड। 9 मॉडल दी नंबर लगो है पंजाब दा, मैकेनिकल फिट। तो मालिक ये डिमांड करते उतो को दस देव कि कितनी डिमांड करेंगे। मालिक इस ट्रैक्टर की फाइनल आधा 21 लाख रुपये, 21 लाख डिमांड है। मौके पर कमी पेश कर गई सी। ट्रैक्टर की मुकम्मल कंडीशन देख सकते, लुक चेक कर सकते वे। बाकी रिम देख सकते वे, कंडीशन थोड़े सामने। बाकी जे किता वे तुसा सारा ट्रैक्टर, ये ट्रैक्टर फॉर सेल है। लोकेशन जिला बखर, इलाका नवा जंडा वाला। इतने इर्द गिर्द नज़दीक खलन। बाकी ट्रैक्टर चेक कर 9 मॉडल का तुम देख कंडीशन तुम समझ आए तो आ वनो। नंबर देंगे, पिछले नंबर पर रब्ता करो। कोई वीडियो गलती हो तो माफ़ करो। अल्लाह हाफिज़।